हेलो व्यूअर्स, राज टेक्निकल ब्लॉग्स के एक और नए वीडियो में आपका स्वागत है। जैसा कि अपने वीडियो के स्टार्टिंग में देखा कि अगर आपके पास भी इस तरह की सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है तो उसमें एक कॉमन प्रॉब्लम आता है जो कि आपको नए वॉशिंग मशीन में भी मिल सकती है और पुराने वॉशिंग मशीन में भी मिल सकती है। तो चलिए मैं बताता हूँ तो वो क्या दिक्कत है। जब भी आप इस तरह के वॉशिंग मशीन को खरीदते हैं जिसमें कि वॉशर और ड्रायर अलग अलग होता है तो आपको एक कॉमन परेशानी आती है। जब आप इसमें कपड़े धो लेते हैं उसके बाद जब आपको इसमें सुखाने और खंगालने की बारी आती है तो बहुत बार क्या होता है कि जब आप इसके अंदर कपड़े डालते हैं तो इस वॉशर ड्रायर के अंदर कपड़े डालते हैं तो कपड़े इस तरह से, ये जो ड्रायर है हमारा वो इस तरह से कट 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 बजने लगता है। देखिए इस तरह से ऐसे बजने लगता है। तो मैं आपको एक टिप बताऊंगा जिससे कि आपका ये कपड़ा बजेगा नहीं, कभी भी नहीं बजेगा, ये हमेशा बजने लगेगा जब आप इसको चलाएंगे कपड़े इसमें फुल भर के। और ये काफ़ी फ्रस्ट्रेटिंग हो जाता है, बहुत बार मन करता है कि वॉशिंग मशीन को उठा के पटक दे। ये पुराने मशीन में ज़्यादा होता है। पुराने मशीन में इसलिए होता है क्योंकि ये जो स्पिनर जो ड्रायर होता है हमारा उसके नीचे चार बफर्स लगे होते हैं, स्प्रिंग वाले बफर होते हैं। मैं वीडियो में फ़ोटो डाल दूंगा ये बफर का, आप देख लीजिएगा। ये बफर ख़राब हो जाने से ये हमारा जो स्पिनर होता है, स्पिनर ड्रायर, ये बहुत ज़्यादा हिलने लगता है। ऐसे चलाने पर बहुत आवाज़ करता है, खटर खटर खटर, और आपका ये प्रॉब्लम हमेशा रहता है पुराने वॉशिंग मशीन में। नई वॉशिंग मशीन में ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। एक गलती जो आप करते हैं वो उसके बारे में मैं बता देता हूँ शुरू में। अगर वो आप गलती सुधार लेंगे तो आपका ये स्पिनर ड्रायर कभी ऐसे बजेगा नहीं, चलाते समय आपको कभी फ्रस्ट्रेशन नहीं होगा। जैसे कि ये जो कपड़ा है हमारे पास, ये देखिए धुलने के बाद क्या होता है, आपस में उलझ जाता है, एक दूसरे में इंटेंगल्ड हो जाता है, आपस में फंस जाते हैं। हम लोग क्या करते हैं, डायरेक्ट ऐसे उठाते हैं और इस स्पिनर ड्रायर में ऐसे ठूंस देते हैं और उसके बाद एक प्लास्टिक की इस तरह की बैलेंसिंग कैप मिलती है हमें, उसको ऐसे लगा देते हैं। लेकिन ये बिल्कुल गलत तरीका है। आप जब भी अगर आप ऐसे करेंगे और इस वॉशिंग मशीन को वापस जब चलाएंगे आप तो ये आपका इस तरह से आवाज़ करने लगेगा। देखिए आपका ये जो स्पिनर है वो आवाज़ करना शुरू कर देगा, खट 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 खट, ये यहाँ पे बजने लगेगा। देखिए हिलने लगता है, खट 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 बजेगा। इसको बजने से बचाने के लिए आपको एक टिप दे देता हूँ जो आपको कोई नहीं बताएगा। जो भी कपड़े हैं आप उसको ये इस तरह से खोल खोल के डालें। इस तरह से देखिए उलझ गया है, इसको आपस में खोल दें, खोल खोल के अलग कर लें तब इसको डालें। देखिए आपस में उलझे हुए कपड़ों को डालिएगा तो ये स्पिनर बजने लगेगा जो कि राइट साइड में रहता है। इस तरह से कपड़े को खोल खोल के डालिएगा इस तरह से। देखिए आपस में फंसे हुए हैं ये कपड़े, आप इसको अलग कर लीजिएगा बिल्कुल इस तरह से। इस तरह से अलग कर करके अगर आप डालेंगे इसको, और इसको भी डालने का तरीका है, इसको सिर्फ ऐसे नहीं डाल देना है, इसको अच्छे से इसको इस कैप को लेना है और इसको नीचे की तरफ अच्छे से प्रेस कर देना है और यहाँ से पानी को हमें इस तरफ कर देना है। उसके बाद हमें अपना नल चला देना है, पानी आ जाएगा इसमें, आ गया। अब इसका हमें ढक्कन ऐसे लगा देना है और इसको पहले हमें थोड़ा सा घुमाना है इस तरह से। जब पूरा मेरा अच्छे से बैलेंस होकर चलने लगे, खट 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 ना करे, तब हमें इसको पूरा घुमा देना है स्पीड में। तो देखिए ये हमारा अब बजेगा नहीं, वॉशिंग मशीन गड़ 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 आवाज़ नहीं करेगा और ये हमारा अच्छे से चलेगा। और ये 5 मिनट का जो टाइमर है, ये आपका 5 मिनट का जो टाइमर है ये 2 मिनट या 3 मिनट पर यहाँ पे आ जाए। जैसे इसका आधा चल जाए, 3 मिनट या 1 मिनट पर बचा हुआ रहे, तब आप नीचे से नल बंद कर दीजिएगा, यहाँ पर रहे। जब यहाँ पर आ जाइए घूमते हुए तो यहाँ पर नल बंद कर दीजिएगा आप, और यहाँ से ऑफ की पोजीशन पे आपका ये कपड़ा सूख जाएगा। तो ये था इस वीडियो का टिप। अगर आपको पसंद आया है तो मेरे चैनल राज टेक्निकल ब्लॉग्स को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और वॉशिंग मशीन से जुड़ी हुई अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। क्योंकि बहुत बार क्या होता है, ये जो आपका जो ड्रेन करने वाला जो पीछे में धागा होता है वो टूट जाता है। इसको कैसे ठीक करना है वो भी मैं बता दूंगा अगर आप मेरे कमेंट बॉक्स में पूछेंगे तो। क्योंकि ये भी नई मशीन मैंने ली है तो इसमें भी ज़्यादा कोई प्रॉब्लम है नहीं। मैं 3-4 वॉशिंग मशीन बदल चुका हूँ, इसलिए मुझे आइडिया है। और एक चीज़ कभी ना भूलें, इसके अंदर जो हेक्सा स्क्रब लगा हुआ है इसमें धागे जमे हो जाते हैं, जो कपड़ा आप लोग धोते हैं इसका धागा यहाँ जमा हो जाता है, तो इसको क्लीन करना ना भूलें। क्लीन करना बहुत आसान है, इसको खोल लें, देख लीजिए इस तरह से इसमें धागे जमे हो जाते हैं, काफ़ी गंदा हो जाता है, इसको पानी के नीचे ब्रश से आप धो लें। तो ये था इस वीडियो का अच्छा टिप। पसंद आया है तो मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर लें। तब तक के लिए धन्यवाद।